हेलो फ्रेंड नमस्कार स्वागत करुच्ची टेक न्यूज ओडिया चैनल को जो आपण मैंने प्रत्येक दिन बड़ खबर पाइबे। आज बड़ खबर सामुद्रिक झड़ गुलाब आहरी बढ़िबारे लगी। तेणु यही सब जिला को सतर्क करने सहित आसंता काली बात्या प्रभावित 11 जिले में स्कूल छुट्टी घोषणा कर तेबे सामुद्रिक झड़ गुलाब ओडिशार केउं जिले में केते प्रभाव पकाइबो ता सहित केउं जिला पई क्षतिकारक हेबो से सब को जानिबा पई निश्चित वीडियोटी को शेष पर्यंत देखंतु। वीडियो को गोटे लाइक करी शेयर करंतु। तेबे आसंतु खबर उपरे नजर पकाइबा। वर्तमान बंगोपसागर उपकूल को माड़ी आसीछि सामुद्रिक झड़ गुलाब। आज राति 8:30 सुधा गोपालपुर ठारू 180 किमी दूर रे गुलाब रही। ता सहित आंध्रा कलिंगपट्टनम ठारू 280 किमी दूर रे गुलाब रही। गत 6 घंटा रे गुलाबर बेग रही घंटा प्रति 17 किलोमीटर। रात्रि प्राय 9टा पर गोपालपुर ठारू कलिंगपट्टनम मझिरे लैंडफॉल करिबो बोली जणा पड़िछि। एही परिप्रेक्षी रे एक बड़ खबर सामना को आसुछि। ताहा हैला आसंता काली बात्या प्रभावित हेबाकु थिबा 11 जिल्ला रे स्कूल छुट्टी घोषणा करा जायछि। तेबे मंगलवार स्थिति को देखि जिलापाल निष्पत्ति नेबे। आज बात्या मुकाबिला समीक्षा बेले एही सूचना दैछंती एसआरसी प्रदीप जेना। वर्तमान संभाव्य बात्यार मुकाबिला पाई सरकार जोरदार प्रस्तुति आरंभ कर दैछंती। गंजाम गजपति रायगड़ा नगरमपुर कोरापुट मालकानगिरी कंधमाल और रायगड़ा जिला प्रभावित होई पारे। एथिपाई प्रस्तुत रहिबाकू जिलापाल मानकू निर्देश दिया जायछि। प्रबल वर्षा बन्या परिस्थिति सृष्टि करि पारे बोली सूचना मिलिछि। बन्या जलबंदी भूस्खलन किंबा पवन जोगु हेबाकू थिबा क्षयक्षति पाई पूर्वरु प्रस्तुति रहिबाकू कुहा जायछि। कंधमाल गंजाम रायगड़ा मालकानगिरी कोरापुट नगरमपुर और गजपति आदि जिले में प्रबल अति प्रबल बर्षिब बोली जना पड़ी। ताहाकू दृष्टि रखी उक्त 7टी जिला पाई रेड वार्निंग जारी होईछि। एथिसह पुरी खोर्धा नयागढ़ और कलाहांडी जिले में प्रबल वर्षा को नजर रखी ऑरेंज वार्निंग आदि दिया जायछि। बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर कटक बौद्ध सोनपुर बलांगीर और नुआपड़ा जिला पाई येलो वार्निंग जारी होईछि। तेणु सोमवार मध्य वर्षा लगी रहिबो। कोरापुट मालकानगिरी और नगरमपुर जिले में अति प्रबल वर्षा को नजर रखी ऑरेंज एवं कलाहांडी नुआपड़ा बलांगीर जिले में प्रबल वर्षार भी संभावना रही बोली पाणीपाग केन्द्र पक्षरु सूचना मिली। वीडियो को लाइक करी अधिक अधिक शेयर करंतु जहाद्वारा समस्त पाखक वीडियोटी पहुंची पारिबो।